back to my YouTube channel Mumbai and Far Out. So my name is Shaolin and currently मैं यहाँ Delhi में हूँ. Delhi जो India के top cities में एक आता है and even India का capital भी है. तो अभी मैं वहीं पे हूँ and आज के इस vlog में मैं आपको पूरा का पूरा Delhi city घुमाने वाली हूँ. सब कुछ detail में तो नहीं घुमा पाऊँगी but yeah I will try my best. So ये है India Gate and मैं आपको India Gate अच्छे से दिखाती हूँ कैसा है. Although I was exploring Delhi since 8 in the morning, yet I started this video from India Gate which I visited in the evening because it represents the real beauty of capital city of India. India Gate stands as a memorial to 84,000 soldiers who died during First World War and aage main aapko war memorial bhi dikhaungi jo yahin pe hai. Ye tower 9.1 meter tall hai and it is located at the eastern edge of Rajpath. You can come here via metro. Delhi में total 10 metro lines है and उनमें से India Gate जो Central Secretariat नामक metro station के पास है वो yellow metro line पे build किया गया है. Unlike Gateway of India, India Gate is the best picnic spot. Lots of people spend their holidays and enjoy picnic here as there's a huge lawn in front of it. यहाँ पे बहुत ही beautiful man-made lake भी है and ये full environment बहुत jolly है. The best time to visit this place is in early morning during sunrise when you'll find a very few people roaming around, or you can come here during sunset just like me. In evening time you'll find a massive crowd as a lot of people gets off to their job at this time and spend their quality time with their loved ones. इस टाइम पे आपको यहाँ बहुत सारे फूड हॉकर्स मिल जाएंगे एंड यहाँ यू कैन एंजॉय टेस्टी स्ट्रीट फूड्स इन फ्रंट ऑफ द गेट. इस एरिया में ही आपको जॉर्ज पंचम की स्टैचू भी दिख जाएगी एंड या आई वोंट बी रॉन्ग इन सेइंग दैट एवरी मॉन्यूमेंट इन दिल्ली हैड बीन बिल्ट कवरिंग अ लॉट ऑफ स्पेस. दिस प्लेस इज वॉर मेमोरियल जस्ट इन फ्रंट ऑफ इंडिया गेट बिल्ट टू एक्सप्रेस रिस्पेक्ट टुवर्ड्स ऑल सोल्जर्स ऑफ इंडिया. सो अभी मैं यहाँ पे हूँ वॉर मेमोरियल में. तो वॉर मेमोरियल में आने के लिए बहुत ज़्यादा चेकिंग होती है बाहर एंड अंदर फूड स्टॉल अलाउड नहीं है. यहाँ पे बहुत सारे पिलर्स में नाम लिखे हुए हैं और 86,000 जवानों के जो शहीद हुए हुए थे एंड उनके ही याद में इंडिया गेट भी बनी है. इट इज़ वन ऑफ द बेस्ट पैट्रियोटिक प्लेसेस टू विजिट इन दिल्ली. द वॉर मेमोरियल हाउस इज एन एटर्नल फ्लेम सिमिलर टू इंडिया गेट. The flame represents the immortality of their sacrifice. It represents that their sacrifice will always be remembered by the citizens of India. The best thing is अंदर जाने का कोई भी entry fee नहीं है. Public के लिए ये free में open है हर weekdays में and timings है morning 8 AM to evening 8 PM. समारोह को देखेंगे जिसके दौरान श्रीमती राज दुलारी दत्पत्नी स्वर्गीय राम नायक राम बहुत सिंह देश के बहादुर सैनिकों को श्रद्धांजलि अर्पित करेगी. आपसे निवेदन है कि समारोह के दौरान तालियां और नारेबाजी ना करें. लेडीज एंड जेंटलमैन यू आर वेलकम टू द मैजेस्टिक सर्विसेज ऑफ द नेशनल. यहाँ पे आप बहुत सारे वॉल्स देख सकते हैं जिसपे सोल्जर्स के नाम लिखे हुए हैं एंड अ टोटल ऑफ 80,000 सोल्जर्स जो फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के टाइम शहीद हुए थे उनके नाम यहाँ पे लिखे हुए थे. सो मैंने यहाँ पे इंडिया गेट घूम लिया है एंड वॉर मेमोरियल भी देख लिया है. इसके आसपास भी आपको बहुत कुछ देखने को मिल जाएगा लाइक कुतुब मीनार, राष्ट्रपति भवन, पार्लियामेंट हाउस एंड बहुत कुछ. तो वो सब का भी मैं आपको एक बाहर से व्यू दिखाती हूँ. As I said in the very beginning that I started visiting Delhi since morning, so now you can see how I spent a full day in this mesmerizing city. I came here by train and I reached here at 8 in the morning. After getting fresh, it was decided to visit Connaught Place first, so yeah, I started off. Connaught Place, officially known as Rajiv Chowk, is one of the main financial, commercial and business centers in New Delhi. It houses the headquarters of several noted Indian firms and is a major shopping, nightlife and tourist destination in New Delhi. Tourist attraction site जो आपको इसके आसपास ही मिल जाएंगे वो है जंतर मंतर, पालिका बाजार, जनपथ मार्केट, राजीव गांधी पार्क एंड इंडियाज फर्स्ट एवर इल्यूजन म्यूजियम. कैनॉट प्लेस के जस्ट सामने प्रेजेंट राजीव गांधी पार्क बहुत ब्यूटीफुल एंड स्पेशियस पार्क है जहाँ आप घंटों स्पेंड कर सकते हो अपने फ्रेंड्स या फैमिली के साथ.
यहाँ आप डेली बेसिस पे कोई ना कोई एंटरटेनमेंट होते हुए देख सकते हो. लाइक मैं जब वहाँ गई थी, आई सॉ ग्रुप ऑफ बॉयज सिंगिंग विद देयर मैजिकल वॉइस एंड आई एंजॉयड दैट अ लॉट. बहुत ही टाइम स्पेंड करने के बाद आई वॉज सर्चिंग फॉर पालिका बाजार एज समवन टोल्ड मी इट्स प्रेजेंट इन दिस पार्क ओनली. बट आफ्टर सर्चिंग फॉर अ लॉट ऑफ टाइम आई गॉट टू नो कि ये फेमस अंडरग्राउंड मार्केट पालिका बाजार राजीव गांधी पार्क के बाहर है एंड इट हैज़ अ टोटल ऑफ 7 गेट्स. आई एंटर्ड टू इट फ्रॉम गेट नंबर 1 एंड स्टार्टेड विद माई शॉपिंग. दिस बाजार इज मेनली डोमिनेटेड बाई इलेक्ट्रॉनिक स्टाफ. यू विल गेट अ वराइटी ऑफ इलेक्ट्रॉनिक अप्लायंस हियर एज वेल एज क्लोथ्स. Well, when it comes about street shopping, I definitely won't suggest you to shop at Palika Bazaar. There are much, much better bazaars in Delhi like Janpath, Lajpat Nagar, Sarojini and many more. A day before I went to Sarojini and did a lot of shopping there with such massive discount that I couldn't express. Soon I'll bring Sarojini shopping vlog too. Khair, jab baat discount... जब बात पालिका बाजार की आए तो फर्स्ट थिंग इज यहाँ पे बार्गेनिंग होती ही नहीं है, और होती भी है तो 10-20 रुपीज़ की, विच वोंट मेक यू फील लाइक यू आर डूइंग स्ट्रीट शॉपिंग. प्राइसेस इतने हाई बोलते हैं यहाँ के शॉपकीपर, लाइक उनकी क्वालिटी से मैच नहीं करती वो प्राइस. बट या यू शुड विजिट इट वंस थ्रू योर लाइफ एज इट इज़ द ओनली अंडरग्राउंड स्ट्रीट मार्केट इन दिल्ली और आई गेस इन होल इंडिया. Next, I thought to visit Janpath Market, which also lies near Connaught Place only. But then I postponed it as I had to visit other places also. So I took an auto from Palika Bazaar. He charged me around ₹200 for a quick round to Parliament Office and Rashtrapati Bhavan. And then to my final destination, India Gate, about which I explained in the very beginning of my video. I took this auto ride to watch the busy life of Delhi. Delhi is a city that attracts tourists worldwide due to its perfect balance of tradition and modernization. Aaj bhi Delhi ka half part wahi old monuments, gardens, age-old markets, traditional style architecture se bhara hua hai, jo Delhi ke culture ko represent karta hai. Dekhte hi dekhte, kuch time mein Parliament House, jise hum Sansad Bhavan kehte hai, wo aa gaya. And I was pretty excited to watch it, although a normal person is not allowed to get in. अंदर जाने के लिए स्पेशल विजिटर पास अक्वायर करना पड़ता है एंड मेरे पास वो नहीं था. एंड आई न्यू बिफोर कि मैं सिर्फ बाहर से ही देख पाऊंगी. आफ्टर हैविंग अ ग्लिम्स ऑफ इट, आई वेंट टुवर्ड्स इंडिया गेट एंड इन बिटवीन आई सॉ गुरु बंगला साहिब, विच इज अगेन वेरी फेमस एंड ह्यूज गुरुद्वारा. आई वेंट टू इंडिया गेट एंड फ्रॉम देयर टू कुतुब मीनार. कुतुब मीनार एंड आप मेरे पीछे कुतुब मीनार देख सकते हो. वो पूरी तरीके से नहीं दिख रहा बिकॉज बहुत ऊंचा है. मैं आपको फुल व्यू दिखाती हूँ कुतुब मीनार कैसा है एंड इस प्लेस के बारे में बहुत कुछ बताऊंगी. आने के लिए मैं सेंट्रल सेक्रेटेरिएट मेट्रो स्टेशन जो येलो लाइन पे है वहाँ से मेट्रो ली एंड आई गेट डाउन एट कुतुब मीनार स्टेशन. अगेन कुतुब मीनार स्टेशन भी येलो लाइन पे ही आता है. वहाँ से मुझे 15 रुपीज़ लगा शेयर्ड ऑटो में मेन मॉन्यूमेंट तक आने के लिए. कुतुब मीनार बिल्ट बाई कुतुबुद्दीन ऐबक इज वन ऑफ द हाइएस्ट मीनारेट्स इन इंडिया विद अ हाइट ऑफ 73 meters. इस मॉन्यूमेंट को विजिट करने के लिए एंट्री चार्जेस है दैट इज ₹40 फॉर इंडियन एडल्ट्स एंड ₹500 फॉर फॉरेनर्स.
timings are morning 6 a.m. to evening 10 p.m. This tower was built in 1193 to celebrate Muslim dominance in Delhi after the defeat of Delhi's last Hindu ruler. Thus, it is also known as Tower of Victory. बनाया तो इसे गया था जीत दर्शाने के लिए, बट अभी एक टूरिस्ट प्लेस बन चुका है. जस्ट हैव अ लुक ऑन द डिज़ाइन एंड द आर्किटेक्चर ऑफ दिस मॉन्यूमेंट. इट लुक्स इवन मोर ब्यूटिफुल इन द इवनिंग टाइम ड्यू टू द ब्यूटिफुली अरेंज्ड लाइट्स, बट देयर इज़ अ फ्लॉ दैट यू वोंट गेट गुड पिक्चर्स ड्यूरिंग नाइट टाइम. देयर इज़ नॉट ओनली दिस मीनार प्रेजेंट हियर, बट ऑल्सो यू कैन सी डिफरेंट मॉन्यूमेंट्स नियर बाई, लाइक क्वावत उल इस्लाम मॉस्क, टॉम्ब ऑफ इमाम जमीन, Alai Minar and many more. After this, I went out and had my dinner, and in this way I successfully spent a day in Delhi. I hope you guys have enjoyed watching this vlog, and if yes, then don't forget to like this video. Also comment mein batana when you are planning your trip to Delhi and kya aap Delhi mein rehte ho. To ye sab comments mein batana. Meet you soon in my next video. Till then, bye.